के साथ जुड़े रहें। फिर से एक बार हम हाजिर हैं आपकी खिदमत में एकदम आसान सी और एकदम बेहतरीन वाली रेसिपी लेकर। ये रेसिपी ऐसी जब आपके घर में फॉर एग्ज़ाम्पल कुछ अगर सब्जियां ना रहे और कुछ फिर क्या क्या किया जाए, तो बस यूँ करें कि क्या कहते हैं, अक्खा मसूर। देखिए हम अक्खे मसूर की सब्ज़ी बनाने जा रहे हैं। हमने इसको माशाल्लाह भिगो दिया है, भिगो के काफ़ी 2-3 घंटा भिगोया है, अच्छा खासा भिगोया, मतलब एक वक्त था हमारे पास तो इसलिए हमने भिगा दिया, वरना ये तो हाफ एन आवर में भी रख दें तो काफ़ी है। धो दिया है। अब हम साथ साथ ही बता रहे हैं आपको कि झटपट कैसी बनाई जाती है। तो हम फ़ौरन इसी में तसले में, इसी में बर्तन में जो ये है, इसी में हम चला रहे हैं, मतलब ओनियन काट रहे हैं। फिर आपको साथ साथ बताते चलते हैं कि कितने फटाफट हमारे काम हो जाते हैं। लीजिए हमने प्याज तो काट दी माशाल्लाह। अब इसके साथ साथ हम 2 प्याज हमने ली थी और छोटी छोटी चॉप कर दी है। अब हम इसके साथ साथ हरी मिर्चें भी कर रहे हैं, काट रहे हैं। बस ये हो गया। देखिए बस झटपट बता रहे हैं कि सारा इंतज़ाम करें, काटें, काफ़ी वक्त ज़ाया हो जाता है। हमने कहा चले आज इस तरीके से बताते हैं, ज़्यादा मुश्किल और परेशानी का बात तो है ही नहीं। अब ये यूँ करना है, गैस ऑन करनी है। गैस ऑन कर दिया हमने, इसको रख दिया। अब हम इसमें तेल शामिल कर देंगे। ये रहा हमने अभी इसमें तेल, ऑयल डाल दिया। तेल रिफाइंड ऑयल जो होता है हमारा, ये हमने डाल दिया इसमें, ये शामिल कर दिया। अब आपको साथ साथ ये बताते चले, जब ये प्याज हमने अब ये डाल दी है, ठीक है, जब तक ये प्याज हो जाएगी हम साथ में थोड़ा सा नमक भी इसमें शामिल करते हैं ताकि प्याज जल्दी से भुन जाए। अब जैसे प्याज उसमें हो जाएगी तो साथ साथ जब तक प्याज होती है तो हमारे टमाटर भी कट जाएंगे। तो क्या हो गया, काम इसमें बड़ा आसान हो जाएगा कि भाई सारा काटना एक साथ में हो, ऐसा कुछ नहीं है। बस आप काटें वहाँ पे और ये टमाटरों को काटें, फिर भून लें। ये आपको बताते हैं आगे। लीजिए जनाब, अब ये सॉफ्ट हो चुकी है। हम थोड़ा सा इसमें अदरक लहसुन का मसाला शामिल कर रहे हैं। ये ज़रा सा भून जाए हल्का सा, अल्लाह से भून चुका है। अब हम इसमें टमाटर शामिल करते हैं। टमाटर, ये रहे टमाटर, ठीक है, ज़बरदस्त। अब जब ये टमाटर गल जाएंगे तो हम दूसरे मसाले इसमें शामिल कर देंगे। तो इनको ज़रा वक्त देते हैं कि भाई आप गले, अपने हिसाब से जीना अपनी ज़िंदगी, सबको थोड़ा टाइम देना चाहिए। लीजिए माशाल्लाह से ये क्या कहते हैं इसको, अच्छे खासे मैश हो चुके हैं टमाटो। देखिए माशाल्लाह से काफ़ी ज़बरदस्त मैश हो चुका है। अब हम इसमें शामिल करते हैं रेड चिली पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर, जो सब कुछ हमारे घर का ही है, जो हम घर में पीस कर रखते हैं। और हस्बे ज़रूरत नमक तो हमने ऑलरेडी उसमें डाला है, तो उस हिसाब से डालें। और इसको अभी हल्का सा, इसके साथ साथ हम इसमें कसूरी मेथी भी थोड़ी डाल देते हैं। कसूरी मेथी इसलिए डालें हैं कि फिर वक्त हमारे पास जो है हरा धनिया, कोरिएंडर ख़त्म हो चुका है, तो हमने इसमें कसूरी मेथी डाल दी है और इसका जायका माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त आता है। पहले हमें भी इतना पता नहीं था, जब हमने डालना शुरू किया है कसूरी मेथी। आप हर डिश में डालिएगा, किसी भी सब्ज़ी में या जो भी आप चाहे बनाएं, तो इसमें ये होता है कि इसका मज़ा, उसका जायका दुबाला हो जाता है। अब आपको एक साथ साथ ये जो हमने भी डाल दिया, इसको सिर्फ एक
5 मिनट्स के लिए आप इसको भूनने दें। इसकी टिप्स ये बताते हैं कि जिस भी डिश में आप मसालों को भूनेंगे, इसी भी देखिए सिर्फ 5 मिनट के लिए हम ऐसा कवर करेंगे। जिस भी डिश में आप इसको हल्का सा भूनेंगे तो उसका जो मसाला भुन जाएगा तो उस डिश का मज़ा बहुत अच्छा होता है। अब ये नए जो नौसिखिया हैं बच्चे बच्चियाँ और जो क्या कहते हैं जो अभी बिगनर्स हैं, तो उनको पका तो लेंगे लेकिन उसके छोटे छोटे जो टिप्स हैं ना, ये छोटे टिप्स मसाला कैसे भुनना है क्या है, ये जब पता चलेगा और उस अंदाज से बनाएंगे या उस तरीके से बनाएंगे तो इंशाअल्लाह डिश में अल्लाह ज़रूर जाएगा। ये देखें जी, आपके सामने मैंने बात करते करते रख दिया और हटा भी दिया 1 सेकेंड में, 5 मिनट्स भी नहीं हुए। देखिए माशाल्लाह ज़बरदस्त मसाला भुन चुका है। अब हम इसमें शामिल करते हैं हमारी ये दाल। आपके पास सब्जियां ना हो कि क्या बनाया जाए, क्या किया जाए, परेशान हो जाते हैं, रोज़ के बड़े मसले होते हैं कि भाई खाना क्या बनाया जाए, तो घर माशाल्लाह से घर में दालें तो रहती है। इस तरह से अक्खी दाल आप बनाइए, रोटियों के साथ आप खाएं, बहुत ज़बरदस्त लगती है माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त लगती है। देखें माशाल्लाह से सब एक जा हो चुका है, सब सारा मिक्स कर दिया। अब उसमें तकरीबन इतना पानी डालें कि दाल गल जाए, अखी अखी रहे, दाल को मैश नहीं करना है। इतना पानी हम इसमें डाल देते हैं। मसूर की दाल है, बहुत जल्दी गल जाती है। बच्चियाँ परेशान होती है कि भाई कैसे गलेगी, कितना वक्त लगेगा, नहीं ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, इंशाल्लाह गल जाएगी। अब ये देखिए इतना हम इसको इतना वाटर डाल दिया है, बस ज़्यादा नहीं है। अब हम इसको कवर कर देते हैं और इंशाल्लाह ये मुझे जितना अंदाज़ा है 5 to 10 मिनट्स में इंशाल्लाह गल जाएगी, फिर आपको बताते हैं। लीजिए जी, माशाल्लाह से सिर्फ 5 मिनट्स में माशाल्लाह ये तैयार हो गई है। कुकिंग टाइम इसका आप 50 मिनट्स पकड़ लीजिए, उससे ज़्यादा नहीं लगा है। हम आपको बता रहे हैं, आप बनाइएगा। और ये ऐसी खड़ी खड़ी दाल है, देखिए माशाल्लाह से पूरी गल चुकी है। ये देखिए, ओह गरम है काफ़ी, ये देखिए गल गई है। ज़बरदस्त, बस ये हो गई है, डन। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, हमारे साथ जुड़े रहें, हमारी हौसला अफजाई करें, हमारे चैनल की हौसला अफजाई करें। अच्छा खाएं, अच्छा बोलें। अल्लाह आपको और मुझे बेहतरीन सेहत से माला माल करे। दुआओं में याद रखें। अस्सलाम वालेकुम।